नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अभिषेक। स्वागत है आपका फ्लाईव्हील ऑटोमोबाइल्स में। आज का वीडियो ये गाड़ी के बारे में। ये वैगनआर गाड़ी है, वैगनआर के सीरीज़, देख सकते हो आप। इसमें आगे की साइड से एक नॉइज़ आ रहा है, वो नॉइज़ अभी हम लोग को रेक्टिफाई करना है। मैं आपको नॉइज़ बताऊंगा अभी। जैसे जैसे वीडियो आगे जाते रहेगा वैसे मैं आपको नॉइज़ बताऊंगा। दोस्तों, अभी मैं आवाज़ के बारे में आपको समझाने वाला हूँ, ध्यान से सुनिए आप। ये आवाज़ आ रही है आपको? जैसे कुछ लूज है। ये रोड पे आपको ये आवाज़ प्रॉपर आएगी। ये थोड़ा रफ रोड है, यहाँ पे पेवर ब्लॉक्स है। यहाँ पे आप सुन रहे हो आप ये आवाज़? यही आवाज़ की मैं बात कर रहा हूँ। और अच्छे से समझा दूँ। सुने ये आवाज़। इसमें 2-3 चीज़ों की आवाज़ है ये। एक तो सीट की एक आवाज़ है, एक आगे से आवाज़ आ रही है। अभी हम लोग ये प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने वाले हैं। जैसे वीडियो आगे जाते रहेगा मैं आपको सब समझाऊंगा, क्या चीज़ का प्रॉब्लम है, क्या हो रहा है, ये क्यों आवाज़ आ रही है, आगे कौन से कंपोनेंट्स की आवाज़ है, वो सब आपको डिटेल में बताऊंगा मैं। देखते रहिए। आपको मैं दिखा देता हूँ। ये पोर्शन पे मारने में तो आपको कुछ ऐसे लूज है, ऐसे आपको फीलिंग आएगी। कोई आवाज़ आ रही है? ये ब्रेक के जो कैलिपर्स रहते हैं उसकी आवाज़ है। मैं आपको दिखाऊंगा, धीरे धीरे समझाते रहता हूँ क्या है ब्रेक कैलिपर, क्या चीज़ रहती है, उसका काम क्या रहता है, सब बताता हूँ मैं। वीडियो देखते रहिए। ये चीज़ को कैलिपर बोलते हैं। ये इसके पिन्स है, ये कैलिपर पिन है। ये चीज़ से ये चीज़ में प्ले आ जाता है। ये पूरा कैलिपर का सेट है। ये कैलिपर पिन है, ये नीचे वाला पिन, ये ऊपर वाला, ये आप बीच में देख पा रहे हो ब्रेक पैड, डिस्क। गाइस, कैलिपर बुशिंग होके आ गए हैं। अभी हमें गाड़ी में फ़िट करना है इसको। जल्दी हम लोग इसको फिट करेंगे, फिर अभी गाड़ी का ट्रायल लेंगे। दोस्तों, गाड़ी का काम पूरा हो चुका है। अभी गाड़ी का ट्रायल ले रहे हैं हम लोग। जो आवाज़ की मैं बात कर रहा था वो आवाज़ अभी नहीं है गाड़ी में। कैलिपर पुशिंग के बाद पूरा नॉइस चले गया है अभी गाड़ी से। केबिन एकदम साइलेंट हो गया। आप देख सकते हो आगे स्पीड ब्रेकर आ रहा है, कोई आवाज़ नहीं है अभी गाड़ी।